यह दादी गर्मी से बहुत परेशान रहती है, तो घर का सारा आइसक्रीम निकाल कर ये खा जाती है, लेकिन फिर भी गर्मी नहीं जाता है तो भैंस को बहुत डांटती है। भैंस भागता है वहाँ से और बाजार की तरफ आता है। तभी उसको रास्ते में एक ट्रक से भरा तरबूज दिखता है। वो तरबूज ले आता है, उसके बाद ट्रक पे बैठ जाता है और तरबूज का गाड़ी लेकर चला आता है सीधा दादी के पास। दादी मज़े से तरबूज खाती है सारा, लेकिन फिर भी इसका गर्मी नहीं जाता है। तो भैंस परेशान हो जाता है और एक फ्रिज लेकर आता है और दादी को उसमें बंद कर देता है। दादी धीरे धीरे जम जाती है और उसमें मर जाती है। उसके बाद ये भैंस जो होता है ये बहुत ही रोने लगता है, क्योंकि फिर किसी ने लाइक नहीं किया।